गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मो सूर्यकांत साहू मो चैनल को आपको स्वागत चाहूँगी। आज आम जाना पंच तुलसी विषय में। ये पंच तुलसी कौन ये विषय जानापी हेले भिडियो को शेष पर्यंत देखते। जदि कहुच्छी कि आज तुलसी आज वर्ष वर्ष धरी धरापृष्ठ रही तुलसी को आम प्रायतः समस्ते घरे पूजा करमको दुई प्रकार तुलसी आम घर मिलता है जमीक राम तुलसी एवं कृष्ण तुलसी किंतु आज मुझे जाऊँगी पंच तुलसी विषय में। तो एमती एमती गोटे पंच तुलसी रही जो पंच तुलसी पाखा प्राय 5 प्रकार तुलसी रस अच्छी जमीक राम तुलसी कृष्ण तुलसी भाना तुलसी शुक्ला तुलसी एवं कपूर तुलसी। ये 5 प्रकार तुलसी रस जब आम प्रत्येक दिन सेवन करुचे कौन होता है आम बॉडी में प्रथम हूँ इम्यूनिटी पावर बढ़ी है रोग प्रतिरोधक शक्ति बढ़ी है एवं आ कौन करता है ना आम आम बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है। प्रत्येक दिन आम जो खाद्य खाऊे आ भितर प्राय किसी केमिकल हवा द्वारा आम बॉडी इम्यूनिटी पावर कम है तो से आम बॉडी इम्यूनिटी पावर बढ़ेब। आ कौन करता है ना आम बॉडी जिते सब थंडा जातीय प्रोब्लेम थंडा खास ज्वर कफ एवं श्वास आपको ठीक रखिए एवं आमर मेंटल हेल्थ को ठीक रखिए। छोट पिला माने जदि आपको व्यवहार कर छोट पिला मेमोरी पावर बढ़ाई थाए छोट पिला आखिर पावर बढ़ाई थाए एवं आमर हार्ट हेल्थ को ठीक रखी थाए ता सहित आमर जॉइंट प्रोब्लेम को ठीक रखी थाए बॉडी रे स्टोन करिया को दिए नहीं एवं आम प्रत्येक दिन आम गोटे ग्लास पानी रे 2 ରୁ 3 ड्रप पकई पी पार एवं आम आपको चारे पकई पी पार एवं जदि वीडियो भल लगी भिडियो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करूँ। थैंक यू विश यू वेल्थ।